अस्सलामुअलैकुम। सर्दियाँ शुरू होते ही सबसे पहले जो मसला होता है वो है नज़ला, खांसी, गले में खराश और सीने पे बलगम का जम जाना। इसी पर तवज्जो देते हुए आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक असरदार रेमेडी जो बिल्कुल नेचुरल है। इस कहवे में घर में मौजूद चीज़ें ही इस्तेमाल होती है और जिसे बनाना बहुत आसान है। इसे इस्तेमाल करने से पुराना नज़ला, खांसी, सीने पर बलगम का जम जाना पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। ये सिर्फ रिलीफ ही नहीं देगा, बॉडी को गर्म करेगा और इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करेगा। चलिए बिस्मिल्लाह कहकर बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बर्तन को चूल्हे पर रखेंगे और इसमें 2 गिलास पानी डालेंगे। अब ले लेंगे ताज़ा अदरक जो कि 2 इंच का टुकड़ा है। इसे हम छील लेंगे और फिर इसके पीसेस कर लेंगे। अब ये अदरक को क्रश कर लेंगे। अदरक बॉडी में गर्माहट देता है और इसके नेचुरल फ़ायदे बहुत होते हैं। इस तरह इसे क्रश कर डालने से इसके बेहतरीन असरात नज़र आएंगे। पानी पकने पर ये क्रश की हुई अदरक डाल देंगे। 2-2 इंच के 2 दालचीनी के टुकड़े डालेंगे। 4 अदद लौंग डालेंगे। 2 अदद इलायची डालेंगे। 2 पिंच हल्दी डालेंगे। ये सारे के सारे सिंपल चीज़ें हमारे किचन में ही मौजूद होते हैं। ये सारी चीज़ें मिलकर हमारी बॉडी में गर्माहट लाती है और हमारे इम्यून सिस्टम को बढ़ाती है, हमारी बॉडी स्ट्रॉन्ग करती है, हमें बार बार ठंड लगने से, सर्दी, खांसी, ज़ुकाम होने से महफूज रखती है। ये छोटी छोटी नेचुरल चीज़ों में अल्लाह ताला ने बहुत फ़ायदे अता फरमाए हैं जो कि आप पीकर ही इसे जानेंगे। इसमें 2 से 3 दफ़ा उबाल आने पर इसे ढक देंगे और स्लो फ्लेम पर रख देंगे। इसे 10 मिनट तक इसी तरह स्लो फ्लेम पर ही पकने देंगे जब तक ये 2 गिलास पानी 1.5 गिलास ना हो जाए। इसे अब एक कप में निकाल लेंगे। इसे कप में निकालने से पहले हम 1 टीस्पून शहद शामिल करेंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से शहद शामिल करिए और ये कहवे को छान कर डालेंगे। ये शहद को इसमें स्पून से मिला लेंगे और इसे सर्व करेंगे। ये पावरफुल गरम गरम कहवे की रेसिपी आप लोग शेयर करिए। इंशाल्लाह आप सबके बहुत फ़ायदेमंद होगा।